في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمي الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد پہلا سبق ہے یہ کتاب خدا کا پہلا سبق ہے یہ کتاب خدا کا ساری مخلوق ہے کنبہ خدا کا سبحان اللہ خدا کے بندے ہیں ہزاروں بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا سبحان اللہ حضرت قاری اویس صاحب کے بیان کے بعد ہمارے حضرت حافظ نعیم صاحب کے بیان کے بعد میرے جیسے بندے کے لیے کچھ باتیں کہنا یا منبر پہ بیٹھنا نہایت ہی ادب کے خلاف لگتا ہے لیکن بہرحال یہ میرے بچے بھی ہیں بھائی بھی ہیں دوست بھی ہیں عزیز بھی ہیں اور آپ کے اس مدرسے کے استاد ہمارے حافظ ساجد صاحب ہمارے پیر بھی ہیں ہمارے بزرگ بھی ہیں ہمارے دوست بھی ہیں مجھے بڑی خوشی ہوئی مجھے کل پرسوں بتایا انہوں نے کہ ان کا بھائی ماشاءاللہ وہ بھی مستند عالم دین ہو گیا سبحان اللہ مستند عالم دین ہو گیا اللہ مبارک آمین اور اسی کے ساتھ ساتھ آج یہاں کا بھی پروگرام ہو گیا یہ بھی اللہ ان کو مبارک ہے آمین ایک عالم کا ہو جانا قوموں کو زندگی دیتا ہے اور ایک عالم کا مر جانا قوموں کا مر جانا ہوتا ہے ایک عالم کا ہو جانا یہ آپ اور میں یہ ہمارا کمال نہیں ہوتا جو ہم گلیوں اور سڑکوں میں پھرتے ہیں اور زندہ پھر رہے ہیں ہمیشہ یاد رکھنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق عالم کے صدقے میں اللہ ہمیں زندگی دیتا ہے اور اس کے چلنے سے ہم چلتے ہیں اس کے ہنسنے سے ہم ہنستے ہیں اس کے رونے سے ہم روتے ہیں اس کے بیٹھنے سے ہم بیٹھتے ہیں اس کے سونے سے ہم سوتے ہیں اور جب وہ مر جاتا ہے تو ہم مر جاتے ہیں قرآن پاک میں کہا گیا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ ہر چیز پانی سے زندہ ہے ہر چیز اور ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے بنایا قرآن پاک میں ایک جگہ یوں کہا گیا اور ایک جگہ کہا گیا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ من حمئ مسنون
और सूरह रहमान के अंदर कहा गया खलकल इंसान मिन सलसालिन कल फखार व खलकल जान मिन मारिज मिन नार। इसी पानी से मिसाल देते हुए कुरान की इन आयात को सामने रखते हुए मैं आपसे समझाने के लिए कहता चला जाऊंगा। जो लोग छच और अटक के बैठे हुए हैं वो मेरी बात को समझेंगे। अगर कभी आप टेक्सले में चले जाओ तो टेक्सला मट्टी के बर्तनों की मंडी है। मट्टी के बर्तनों की वो क्या होती है जिसके अंदर चटनियां कूटते हो, लंगरी। वो भी पाकिस्तान में सबसे अच्छी टेक्सले में बनती है। मट्टी के बर्तन भी सबसे अच्छे टेक्सले में बनते हैं। खलकल इंसान मिन सलसालिन कल फखार। कुरान में कहीं कहा गया कि हमने बंदे को मट्टी से बनाया, कहीं कहा गया हमने बदबूदार मट्टी से बनाया, कहीं कहा गया हमने इसको गारे से बनाया, और यहाँ अल्लाह फरमाते हैं हमने इसका गारा बनाकर उसे खड़खड़ाया। पक्का है कल फखार सूख गया है, पक गया है। अल्लाह कहते हैं मैंने इसे खटखटा के देखा, पक्का है, मजबूत है, फिर हमने इसे इंसान बनाया, हमने इसे इंसान बनाया। पुराने वक्तों में, आजकल तो रेफ्रिजरेटर आ गए, आजकल हमारे घरों में कूलर आ गए, पुराने वक्तों में हमारी बूढ़ियां हमारे बूढ़े बाजारों में जाकर मट्टी का मटका लेते थे, घड़ा लेते थे, उसके अंदर पानी ठंडा होता था, और माशाल्लाह जितना अच्छा सेहतमंद वो पानी था आज के रेफ्रिजरेटर और आज के कूलरों का उल्टा पानी नुकसानदेह होता है उसके मुकाबले में कुछ भी, ये अपना मकाम नहीं रखता। लेकिन होता क्या था कि जब हम मंडी में लेने जाते थे, आप टेक्सला में जाए तो आप उसे खटखटाते थे कि आया। दो चीजें देखी जाती है, सियाणे कहते थे कि भाई इसे खटखटाते क्यों, तो हमारे बूढ़े कहते थे हम दो चीजें देखते थे, एक तो खटखटाने से पता चलता है कि क्या वाकई सारा पका हुआ है, कहीं से कच्चा तो नहीं, और अगर कहीं से वो मटका कच्चा होता था उसकी आवाज साफ नहीं होती। आजकल तरबूज का बाजार लगा हुआ होता है, सियाने आदमी जो होते हैं वो तरबूज को सूंघ के नहीं लेते, तरबूज को, और अगर आप अंडे को खटखटाएं वो टूट जाएगा, आम को खटखटाएं लोग कहेंगे बेवकूफ हो, आम को सूंघ के देखा जाता है, तरबूज को खटखटाया जाता है। सियाने बंदे को उसकी खटखटाहट में पता चलता है कि अंदर से पक्का है कि कच्चा है। दुआ करें कि अल्लाह हमें ये समझ भी दे। ये भी एक इल्म है, इल्म सिर्फ कुरान का नहीं होता, ये भी एक इल्म है कि अल्लाह हमें ये भी इल्म दे दे। और मैं इसी पे एक बात कहती हूँ, याद रखना कि नबी बावजूद इसके कि वो उम्मी होता है, लेकिन अल्लाह पाक नबी को दुनिया का हर किस्म का इल्म देता है। ये हल चलाना हमें नबी ने सिखाया है। दुनिया में सबसे पहले हल किसने चलाया, बोलो आदम अलैहिस्सलाम, तो किसने सिखाया? दुनिया में सबसे पहले गंदम का बीज जमीन में किसने बोया? आदम अलैहिस्सलाम। दुनिया में सबसे पहले अल्लाह पाक ने पानी का कुआं अरफात में निकाला, आदम अलैहिस्सलाम ने कुएं से पानी निकाला, तो कुएं से पानी निकालने का भी इल्म है, ये हमें किसने सिखाया? अब जब गंदम लग गई तो गंदम काटने का जमाना आया, तो वो हमें किसने सिखाया? आदम अलैहिस्सलाम ने काटी। फिर वो गंदम को साफ किसने किया? आदम अलैहिस्सलाम ने। फिर उस गंदम का आटा बनाया? आदम अलैहिस्सलाम ने। फिर उस गंदम की रोटी पकाई? आदम अलैहिस्सलाम ने। तो हमें रोटी पकाने का इल्म किसने सिखाया? जोर से बोलो। अब कोई कहे कि साहब नबी ये भी इल्म सिखाते हैं, हाँ नबी ये भी इल्म सिखाते। एक आदमी ने बड़ा मजाक करके मदीने वालों से कहा तुम्हारा नबी कैसा है जो तुम्हें हगड़े और मूतरने के तरीके भी सिखाता है। सहाबी से मजाक किया कि यहूदी ने तुम्हारा नबी कैसा है जो तुम्हें लैट्रिन के और पेशाब करने के भी तरीके सिखाता है। तो जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो किसी ने ये कहा, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ डंके की चोट का हो, अल्लाह ने हमें वो नबी दिया है जो नबी हमें पाक होने के तरीके भी सिखाता है, जो हमें पाक होने के तरीके सिखाता। तो नबी हर तरीका सिखाता है। तो वो सियाणी लोग जो हैं ये वो तरीका चलता रहा है खटखटाना, और वो बर्तन किस चीज का भी होता है? पानी के लिए। किस चीज के लिए हम लेते हैं वो मटका? पानी के लिए। तो वो मट्टी के अंदर जब पानी आता है उस मटके के अंदर, तो अल्लाह पाक उस मट्टी को जिंदगी देता है, और उस जिंदगी के सबब पानी को वो ठंडा रखती है, पानी को वो ठंडा रखती है।
जाती है उसकी जिंदगी की वजह से। वो जिंदा है तो पानी ठंडा है, वो अगर जिंदा नहीं तो पानी कभी ठंडा नहीं होता। इसी तरह मेरे दोस्तों याद रखना, जो अल्लाह कहते हैं कि हमने सारी मखलूक को पानी से पैदा किया, बेशक पानी गारे के अंदर आया, मट्टी के अंदर आया, उसी से नबी बने, उसी से हम और आप बने, उसी से उलमा बने, उसी से औलिया बने, उसी से खान नवाब बडेरे हर कोई अल्लाह पाक ने उसी से बनाया। लेकिन होता क्या है, जब खटखटा के देखा जाता है तो नबी उलमा अगर ये है तो इनकी वजह से हम जिंदा है, और अगर ये नहीं है तो हमारी जिंदगी का पानी कभी ठंडा नहीं हो सकता, और अल्लाह पाक हमें जिंदगी के कभी ठंडे सांस नहीं दे सकते, नहीं देता वो। इनके सदके अल्लाह पाक हमें, और आगे फिर भी अल्लाह ने फरमाया वा खलकल जन्ना मिन मारिजिन मिन नार, हमने दिन को आग से बनाया, हमने और सिर्फ ये भी नहीं कहा आग से बनाया, खलकल जन्ना मिन नार, जो उलमा ने इसका माना किया शोले मारने वाली आग से पैदा किया, तो माना क्या निकला, जो शोले मारता हुआ बंदा बात करता हो वो बंदा नहीं होता, वो जिन होता, और जिन शैतान होता है, और मट्टी की तरह जो बंदा आजिज होकर बात करता हो वो बंदा बंदा होता है। कुरान पाक ने दो बातें कही, एक जगह फरमाया वला तुसाइर खद्दक लिन्नास, वला तुसाइर खद्दक लिन्नास, ये सूरह लुकमान के अंदर आता है, वला तुसाइर खद्दक लिन्नास, जब भी बंदों से मिलो, तवज्जो है ना मेरी तरफ, जब भी बंदों से मिलो तो गालों को फुला के ना मिलो, गालों को, ये हद जो होता है इस गाल को कहा जाता है, ये जो गाले होते हैं, गालों को फुला के ना मिलो, प्यार और मोहब्बत से मिलो। और दूसरी जगह फरमाया वकूलु लिन्नासि हुस्ना, लोगों से अच्छी बात करो, इंसान का लफ्ज है, मुसलमान का नहीं है कि मुसलमान से मिलो तो अच्छी तरह मिलो, मुसलमान से बात करो तो अच्छी तरह बात करो, नहीं कहा इंसान से मिलो तो अच्छी बात करो, इंसान से मिलो तो गालों को फुला के ना मिलो। हदीस पाक के अंदर आता है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी किसी बच्चे ने बुलाया तो आपने कहा लब्बैक या वलद, मैं हाजिर मेरा बच्चा, क्या बात। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी नौजवान ने बुलाया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लब्बैक या शबाब, ऐ जवान मैं हाजिर हूँ, मुझे क्या कहना चाहते हो। जब किसी बूढ़े ने बुलाया तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लब्बैक या शैबा, ऐ बूढ़ा बंदा मुझसे तू क्या कहना चाहता है। जब किसी औरत ने बात की तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लब्बैक या आमती, अल्लाह की बंदी मैं हाजिर हूँ, मुझसे क्या कहना चाहती हो। सहाबा, सहाबियात, बूढ़े, बच्चे, यूं कहते हैं हदीसों में। अल्लाह की कसम है हमने कभी भी नबी को बुलाया हो तो हमने ये नहीं देखा कि नबी ने माथे पे तेवर चढ़ा, हमसे अल्लाह के नबी ने हंस के बात। मैंने कुरान की आयत पढ़ी वलकद करमना बनी आदम, हमने औलाद आदम को फजीलत हर मखलूक, उलमा ने लिखा है अल्लाह ने कैसे इंसान को फजीलत, तवज्जो है, एक हदीस के अंदर फरमाया हमने इंसान को अपने हाथ से बनाया, इंसान को जोर से कहो अपने हाथ से बनाया, फरिश्तों को अल्लाह ने अपने हाथ से नहीं बनाया, चांद सूरज को अल्लाह ने अपने हाथ से नहीं बनाया, जानवरों को अल्लाह ने अपने हाथ से नहीं बनाया, दरख्तों को, पहाड़ों को, जंगलों को अल्लाह ने अपने हाथ से नहीं बनाया, किसी भी चीज को सिवाय इंसान के अल्लाह ने अपने हाथ से नहीं बनाया, इंसान को अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया। और लोग कहते हैं हाथ की बनी हुई चीज बड़ी बड़ी अच्छी और कीमती, जोर से बोलो बड़ी अच्छी होती है ना, क्या है ये मेड इन हैंडमेड है, क्या कहते हो, ये हैंडमेड, ये चाइना मेड नहीं होती, ये जापान मेड नहीं होती, ये हैंडमेड है। क्या मतलब कि हाथ की बनी हुई चीज बड़ी कीमती है, ये अल्लाह ने अपने हाथ से बनाई। और एक जगह हदीस के अंदर फरमाया छोड़ो सिर्फ हमने हाथ से नहीं बनाई बल्कि हमने इंसान को अपनी तस्वीर पे बनाया, हमने इंसान को अपनी तस्वीर पे बनाया, तस्वीर पे बनाया, अल्लाह ने हमें अपनी तस्वीर दी। ये मतलब नहीं कि मेरी आंखों की तरह अल्लाह की आंखें हैं, ये मतलब नहीं कि मेरी जुबान की तरह अल्लाह की जुबान है, इसका ये मतलब नहीं कि मेरे सर की तरह अल्लाह का सर है, इसका ये मतलब नहीं कि मेरे हाथ के पैरों की तरह अल्लाह के भी हाथ पैर है, इसका ये मतलब नहीं, बल्कि तस्वीर का मतलब उलमा ने यू लिखा है कि अल्लाह का कहना यू है कि मैंने अपनी सिफतें
जो मेरी सिफतें हैं वो मैंने अपनी सिफतें इंसान के अंदर डाली। अब अल्लाह तो जात और सिफात में भी बहुत बुला शरीक है, यही है ना कि वो जात में भी अकेला है और सिफात में